अगर किसी व्यक्ति ने तो बच्चे को रेलवे के कोच में, जहाँ तक हमको जानकारी है, छोड़ा, हो सकता है बच्चा वो वहाँ मर भी जाता। अगर समय पे वहाँ के जागरूक कर्मचारी ने अगर नहीं देखा होता तो बच्चा जा भी सकता था। तो सबसे मैं आपके माध्यम से निवेदन करता हूँ कि शिशु अस्पताल जो है, एमसीएच सेंटर, उसके बिल्कुल आगे के एरिया में एक पालना गृह बना हुआ है। अब उसी में रखें, और आपसे भी गुजारिश करता हूँ कि एक बार आप वहाँ का फ़ोटो वीडियो बना के उनको आगे प्रसारित करें। तो आज सुबह क्या सूचना क्या मिली थी? सूचना पुलिस, रेलवे पुलिस द्वारा ये बच्चा लाया गया हमारे एसएनसीयू वार्ड में। वहाँ पर आवासीय चिकित्सक ने उसको अटेंड किया। उसके तुरंत बाद मैं भी आ गया था, और बच्चा अभी क्रिटिकली सिक है, मेल चाइल्ड है, वेट उसका 2.3 kg है, और अभी सिक है। कल तक की सूचना मैं आपको वापस दोबारा दे सकता हूँ। तो आपका जिसमें आया, आपने इसे ट्रीटमेंट किया, कितने दिन का है, कितने महीने का है? हाँ, ये बच्चा लेस दैन 24 आवर्स का है। ऐसा लगता है रात्रि काल में यहाँ पैदा हुआ है और उसको छोड़ा गया। अपील क्या रहेगा आपकी? अपील वही जो मैंने शुरुआत में कही थी कि भाई बच्चे को आप सुरक्षित जगह छोड़ें और कानूनी पेचीदगियों से बचें। बच्चा हम अच्छे से रखेंगे, उसको ट्रीट करेंगे और उसको अच्छे हाथों में देंगे। जैसे आपने तो राजस्थान ट्रेन के डब्बे में छोड़ दिया, अगर समय पर नहीं होता तो इसकी क्या दिक्कत है? डेफिनेटली एक बच्चे को अगर आप लावारिस अवस्था में छोड़े, उसका कोई कुत्ते पीछे पड़ जाए तो कोई जानवर चोंच मार देता है, तो जो डैमेज होगा परमानेंट होता है उसका। ग्रैंड है सर, अभी भी है। तीन बच्चे और वहाँ पे, छोटा ये कपड़े नहीं है, और एक होगा ना वो कपड़े नहीं। कुछ नहीं तो यहाँ आपका दुश्मन थोड़ी बच्चा है। ठीक है, आप किसी कारण से बच्चे को नहीं पालना चाहते हो, मत पालो, और वहां तो रखो जहाँ सुरक्षित वो बच्चा पहुंच सकते है। अब क्या प्रोसेस होगा? अब हमने पुलिस की कंप्लेन के साथ हुआ तो हमने भी आगे बता दिया है, और CWC मेंबर्स को हमने इन्फॉर्म कर दिया है। उनके आदेश के द्वारा एक हमारे आया है, मदर्स बोलते हैं जो, वो आई है वहाँ पे उसको देख रेख करने के लिए। अगर ईश्वर ने चाहे तो बच्चा स्वस्थ होकर डिस्चार्ज हो जाएगा। फिर उसको लीगल फ्री करने के बाद में गोद देने की प्रक्रिया अपने शिशु गृह से ही में ही बाड़मेर में स्थित है, वहीं से होती है।